दे रंग। हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल। जसदी रसोई ਤੁਹਾਡਾ स्वागत है। आज हम अदरक लहसुन की सब्ज़ी, जिसको पंजाबी च छिट की सब्ज़ी कहते हैं, और सर्दियों में खाए जाने वाली ये बेस्ट सब्ज़ी भी है और अच्छी रेमेडी भी कह सकते हैं इसको। और जुकाम लगाओ, चेस्ट ब्लॉक हो रही हो, चेस्ट पेन हो रही हो, आपके गले में खराश हो, उसके लिए बेस्ट चीज़ है सर्दियों में खाई जाने वाली। और इसको रात को ही अगर खाया जाए तो सबसे बेस्ट है। और आइए देखते हैं इसको बनाने के लिए हमें क्या कुछ चाहिए। तो ये मैंने लहसुन, एक बड़ा वाला लहसुन, बड़े वाली गुट्ठी ऐसे छील के पूरी छीली हुई है। और ये बड़ा टुकड़ा अदरक का काटा हुआ है, धो के अच्छी तरह छील के। और ये है खसखस, पंजाबी खसखस कहते हैं, और हिंदी में शायद इसको पोस्त दाना कहते हैं, इंग्लिश में इसको पॉपी सीड कहते हैं। ये 10 के करीब बादाम है, और थोड़ी हल्दी चाहिए, काली मिर्च चाहिए, स्वाद अनुसार नमक। और बनने के बाद हम इसमें डालेंगे दूध, और ये थोड़ी सी मलाई डाल के हमने फेंट के रखी हुई है। तो पहले हम इन चारों चीज़ों को पीसेंगे, और 2 हरी मिर्च डाल के। तो पहले हम पीस लेते हैं और फिर देखते हैं कैसे बनती है ये सब्ज़ी। और दोस्तों, एक बात आपको और बता दूं, ये सब्जी हमने कई बार बनाकर खाई है, बहुत जल्दी बनती है। और अगर कुछ भी नहीं हो शाम को घर पे, तो इसको आप बना के खाइए। दवा की दवा है और सब्जी की सब्जी है। आइए देखते हैं कैसे बनती है। गैस ऑन कर ली, हम एक बार पहले फुल करके घी गरम कर लेंगे। ये रेसिपी घी में ही बनती है, देसी घी में। जसदी रसोई की रेसिपी अगर आप बनाएंगे तो खूब देसी घी का यूज़ होगा, सेहत बन जाएगी। सेहत भी बनेगी, और आप एक्सरसाइज करो ये चीज़ें खाने के बाद, देसी घी और ऐसी हेल्दी चीज़ें खाने के बाद एक्सरसाइज करो, वॉक करो, फिट रहो। स्किन भी आपकी अच्छी चीज़ें खाओगे, हेल्दी चीज़ें खाओगे आप, तो स्किन भी अच्छी रहेगी और हेल्दी भी रहोगे, फिट भी रहोगे। तो घी गर्म हो गया है। तो ये मैंने जो अदरक लहसुन हरी मिर्च डाल के पेस्ट बनाया, इसको पहले डाल के सिम पे भूनेंगे हम इसको। अब गैस में सिम कर रही हूँ। सिम पे क्यों भूनना है? तेज पे भूनेंगे तो एकदम से नीचे लग जाएगी और जल जाएगी, पकेगी नहीं वो। तो हमने इसको सिम पे ही भूनना है। 5-10 मिनट लगेंगे इसको अच्छी तरह भुनने में। खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। हाँ जी, बहुत टेस्टी भी बनती है और बहुत हेल्दी भी है। अदरक और लहसुन का पेस्ट है, इस वजह से टेस्टी भी लगेगा। तो थोड़ी देर हम इसको सिम पे भुनने देते हैं, 5 से 7 मिनट तक। बीच में एक बार इन्होंने गैस को फुल भी किया था, वापस इसको सिम कर रहे हैं। तो ये इसका तरीका है ताकि नीचे भी ना लगे और जल्दी पक जाए। पहली बार कलर देखा है सब्जी का, पिस्ता ग्रीन। ब्राउन नहीं करना हमने, बस पकाना ही है, बस अच्छी तरह इसको, कच्चापन इसका निकालना है। ये अब घी छोड़ने लग गई है। तो अब इसमें हम अभी पहले मसाले डालेंगे। थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी काली मिर्च, 1 छोटा चम्मच, और नमक स्वाद अनुसार। हल्दी अगर कच्ची हल्दी मिल रही है तो वो और भी बेस्ट है, वो इसी के साथ ही अदरक लहसुन के साथ
पीस के भून लो, वो और भी अच्छी रहती है। अभी मेरे पास इस टाइम नहीं थी, तो कच्ची हल्दी मैं कई बार साथ में ही पीस लेती हूँ। और पता दोस्तों क्यों नहीं थी? उसका कलर भी अच्छा आता है। कच्ची हल्दी इनके पास घर पर थी नहीं और मैंने बाजार जाने से मना कर दिया। कौन जावे, रिटायर बंदे हैं। तो ये अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये खसखस और बादाम जो हमने पीस के रखे हुए हैं, उसका पेस्ट। हाँ जी। और इसी का जो पानी बचा था वो भी डाल रही हूँ। तो अब इसमें भी हम थोड़ी देर इसको थोड़ी सी गैस फुल कर रहे हैं और पकाते हैं 2 से 3 मिनट तक। क्या हिलाने के बाद इसको भी ढकना पड़ेगा? नहीं, अब तो बन ही गई है। बादाम को इतना ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। देखा दोस्तों कितनी जल्दी बनती है ये सब्जी। छिट सेहत के लिए फिट। यस, बिल्कुल फिट। ये बिल्कुल बन के तैयार है। अब हम इस स्टेज पे हम इसमें मलाई डालेंगे। मलाई का कोई हिसाब है कितनी डालनी होती है? जितना मैंने अदरक लहसुन लिया, ये बड़े वाला 1 चम्मच था और 1 बड़ा चम्मच दूध का मिक्स करके रखा हुआ था। तो आप बनाते हो तो पता चल जाता है आपको कितनी चाहिए। ना ज़्यादा गाढ़ी होनी चाहिए, ना ज़्यादा पतली होनी चाहिए। तो बस ये खाने के लिए तैयार है। तो इसके साथ में अभी अजवाइन वाली रोटी भी बना रही हूँ। तो अजवाइन भी सेहत के लिए बहुत अच्छी है। जुकाम में भी अजवाइन खाई जाती है। अजवाइन और काली मिर्च की रोटी बनाऊंगी इसके साथ। तो रात को जब भी आप खाना खाते हो तो एक बार ये सर्दियों में ज़रूर हफ्ते में 1 बार खाओ, तो आपको खुद को पता चलेगा कि कितनी अच्छी सब्ज़ी है ये। तो ये अब बिल्कुल तैयार है। तो ये मैं अजवाइन और काली मिर्च की रोटी बना रही हूँ। ये थोड़ी सी काली मिर्च अजवाइन मिक्स करके रखी हुई है, ये डाल रही हूँ। क्या ये जरूरी है सब्जी के साथ? नहीं, ज़रूरी तो नहीं है। आप सिंपल रोटी भी खा सकते हो। ठंड लगी हो, जुकाम लगा हो और अदरक लहसुन की सब्जी हो और अजवाइन की रोटी हो, पराठी हो चाहे अजवाइन की, तो बहुत ही अच्छी लगती है। गर्मा गर्म खाओ और रजाई लेके सो जाओ। ठंड भी दूर, जुकाम भी दूर। ये अजवाइन और काली मिर्च दिखाई दे रही है। क्या क्या डाला इसमें? अजवाइन और काली मिर्च जी। नमक नहीं डाला क्योंकि नमक सब्जी में भी डला हुआ है। तो ज़्यादा नमक हो जाएगा तो अच्छी नहीं लगती। खुशबू बहुत अच्छी आ रही। हाँ जी। वैसे भी आयुर्वेदा में तो बोला गया है भी अजवाइन का आप भाप लोगे तो आपके साइनस खुल जाते हैं। तो ये वाली सब्जी के साथ अजवाइन की रोटी खाओगे तो वैसे ही नाक की सारी ब्लॉकेज खुलती है। घी दोनों तरफ लगाएं तो पराठा और भी मज़ेदार बनता है। वाओ, क्या सिका है और बीच में से झांक रही है अजवाइन। क्रिस्पी एकदम। हाँ जी दोस्तों, ये अदरक लहसुन की सब्ज़ी बिल्कुल बन के तैयार है। और अजवाइन वाली रोटी भी बन के तैयार है। मैंने पराठी बनाई है, अजवाइन का पराठा बनाया। और आप इसको खाओ रात के डिनर टाइम में खाओ इसको और इन्जॉय करो और बनाओ और हमें कमेंट करके बताओ आपकी सब्ज़ी कैसे बनी।
और हमारा चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो। इतनी बुरी भी नहीं है, हमारी रेसिपी बहुत अच्छी है। खाओ और कंग साहब को मत खिलाओ। अब शायद उम्मीद है कंग साहब को भी खाने को मिल जाएगी, लग रहा है। थैंक यू। कंग दे रंग।